Migration in fishes. Hey friends, in this video we are going to study about migration of fishes, which is a topic of Pisces in general. Now what is migration of fishes? The long journeys which is taken by the fishes from one place to another and back is called fish migration. जो फिशेज हैं वो बहुत लंबी लंबी जर्नीज को जो है कवर करती हैं एक जगह से दूसरी जगह और वापस दोबारा आने को जो है फिश माइग्रेशन कहा जाता है. देयर कैन बी मैनी रीजंस फॉर फिश माइग्रेशन, जैसे कि सेक्सुअल मैच्योरिटी, यूजुअली फॉर ब्रीडिंग, यूजुअली फॉर अटेनिंग द सेक्सुअल मैच्योरिटी फिशेज को माइग्रेट करना जरूरी हो जाता है. नेक्स्ट थिंग इज हॉर्मोन्स. हॉर्मोन्स के कारण भी जो है फिशेज माइग्रेट कर सकती हैं, हॉर्मोनल चेंजेस के कारण. नेक्स्ट इज इंस्टिंक्ट, जो मतलब कि दैट कैन बी लाइक अ गेस, जो कि जिसके कारण वो माइग्रेट कर जाएं. फोर्थ रीजन कैन बी प्रीडेटर्स एंड कॉम्पिटिशन. सपोज विद इन द पर्टिकुलर एरिया जहाँ पे फिशेज रहती हैं वहाँ पे प्रीडेटर्स और या प्रीडेटर्स का रहना या कॉम्पिटिशन बहुत बढ़ जाए तो जो है माइग्रेशन जो है किया जा सकता है फिशेज के द्वारा. नेक्स्ट थिंग इज स्कार्सिटी ऑफ फूड. जब फूड की कमी हो जाती है विद इन दैट पर्टिकुलर एरिया फिशेज कैन ऑल्सो माइग्रेट. एंड दी अदर एबायोटिक फैक्टर्स जैसे कि लाइट, टेम्परेचर, पीएच, वाटर करंट्स एक्सेट्रा, दीज माइट कैन बी द रीजन फॉर माइग्रेशन. नाउ सर्टन फिशेज विच शो माइग्रेशन आर ईल्स. द वेरियस स्पीशीज ऑफ ईल्स आर एंग्विला एंग्विला, एंग्विला वुलगेरिस, एंग्विला रोस्ट्रा. अदर्स आर सेलमोन्स, हिल्सा हिल्सा, एसीपेंसर एक्सेट्रा. Now types of fish migration. There are mainly 5 types of fish migration, starting with the latitudinal migration. Now what happens in case of latitudinal migration is the fishes such as Spirana and Zippius gladius. The fishes like Spirana and Zippius gladius, also known as the swordfish, they move towards north in spring. गर्मियों के टाइम पे जो है नॉर्थ की तरफ मूव करते हैं और जब नॉर्थ में ठंड आना शुरू हो जाती है तो वो साउथ की तरफ मूव करते हैं. इस तरह की माइग्रेशन को जो है लेटिट्यूडनल माइग्रेशन कहा जाता है. ये माइग्रेशन जो है सेक्सुअल मैच्योरिटी को अटेन करने के लिए या हॉर्मोन्स के कारण जो है की जाती है. द नेक्स्ट काइंड ऑफ माइग्रेशन इज ओसिनोड्रामस माइग्रेशन. वी कैन सी दिस वर्ड ओसिनो विच मीन्स ओशन में रहने वाली एक्वेटिक फिशेज. जो एक्वेटिक फिशेज हैं जो ओशन के अंदर ही माइग्रेट करती हैं फ्रॉम वन प्लेस टू द अनदर प्लेस फॉर ब्रीडिंग मेनली, तो इस तरह की माइग्रेशन को जो है ओसिनोड्रामस माइग्रेशन कहा जाता है. एग्जाम्पल यहाँ पे हैं टूनास, मैकेरल्स, हेरिंग्स एक्सेट्रा. अगेन टूनास, मैकेरल्स, हेरिंग्स एक्सेट्रा, दीज फिशेज शो ओसिनोड्रामस माइग्रेशन विद इन द ओशन फॉर ब्रीडिंग. द थर्ड वन इज द Potamodramous migration. Now what is Potamodramous migration? This is like the vice versa of Ocenodramous migration. These are the marine fishes, then these are the freshwater fishes. So these freshwater fishes, they migrate within the freshwater for breeding. Such kind of migration is called Potamodramous migration. Examples are carps and truths. Remember, examples are carps and truths. The other kind of migration is, fourth kind of migration is Catadromous migration. The Catadromous migration includes freshwater fishes that migrates from freshwater to seawater for spawning, which is also known as for reproduction or breeding, is called Catadromous migration. And the main example over here is eels. We have studied already the various species of eels such as Anguilla anguilla, Anguilla vulgaris, Anguilla rostra. So these show the Catadromous migration. This is very important kind of migration, which is Catadromous migration and Anadromous migration. Okay, so the last one is the Anadromous migration. Here in this case, the movement of the marine fishes, these includes the marine fishes which migrates from seawater to freshwater. The difference is from seawater to freshwater for breeding. Examples that includes is salmons, hilsa hilsa, esipenser, petromyzon, elosa, etc. So these are the fishes that are mainly marine, but they migrate from seawater to freshwater for breeding. They show the anadromous migration. Catadromous and anadromous migration are very important, and here are certain examples to show that how they migrate and how the life cycle happens
in the Catadromous and Anadromous migration. So first of all, let's start with the Catadromous migration. And the example showing the Catadromous migration is eel. Eel is a freshwater fish. And the species which is taken is Anguilla anguilla and Anguilla vulgaris. So these are the species of eels, and they are freshwater fishes that migrate from from freshwater to seawater for breeding. So such kind of fishes which show catadromous migration are the catadromous fishes. Now the eel has a life cycle which includes four phases. First of all is an adult yellow colored eel which is present in river, and it is in the vegetative form, which means ki wo vegetative life jo hai wahan pe spend kar rahi hai. Next is the silvery grey colored eel ready for migration. The yellow colored eel which is having the vegetative mode of life in the fresh water, it suddenly and with the time changes into a silvery grey colored eel which is ready for migration. And then after migration and when they breed, the egg hatches to form a pelagic larval phase called leptocephali. And that leptocephali, it remains in the seawater for some time, and then it again shows the metamorphosis of the pelagic larval phase to the Elver's larva. Remember, it's the Elver's larva. From pelagic larval phase leptocephali to Elver's larva by metamorphosis. So these are the main four phases which is present in the life history of eel. Now let's study that how the migration occurs and how they show the catadromous migration. Basically what happens is that a normal yellow colored eel which is present in the fresh water and living the vegetative mode of life, it suddenly stops feeding in autumn, which means in around the winter season, beginning of the winter season in autumn, and the color changes to silvery grey and it stops feeding. So jaise hi jo yellow colored eel hai wo apni autumn ke time pe wo feeding karna stop kar deti hai aur ek silvery colored eel mein convert ho jati hai, जिसकी आंखें जो है बहुत enlarged होती हैं, snout जो है बहुत sharp होता है, जो mouth का portion है वो बहुत sharp होता है eel का, और ये जो eel है ये sexually matured female eels होती हैं जो कि migrate कर जाती हैं sea की ओर, और जो male है, male eels जो है वो follow करते हैं females को, और migration के दौरान जब वो migrate कर रही होती हैं उस time पे उनके reproductive organs mature हो रहे होते हैं हो जाते हैं, और एलिमेंट्री कैनाल जो है वो श्रिंक कर जाता है. हमेशा याद रखना कि दिस इज वेरी कॉमन इन ऑल काइंड ऑफ माइग्रेशंस, वेदर इट्स कैटाड्रोमस और एनाड्रोमस, कि जब माइग्रेशन होती है तो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स मैच्योर्ड हो जाते हैं और एलिमेंट्री कैनाल श्रिंक कर जाती है. दिस इज कॉमन इन ऑल काइंड ऑफ माइग्रेशन. द नेक्स्ट थिंग इज कि जैसे ही ईल्स ट्रेवल करती हैं 5 to 6,000 किलोमीटर इन सी, दे रीच अ डेप्थ ऑफ 500 मीटर, तो 500 मीटर की गहराई तक पहुंच के वहां पे ये स्पॉन करती हैं, ब्रीड करती हैं, रिप्रोड्यूस करती हैं, और रिप्रोड्यूस करने के बाद एग्स जो है उसको एग्स देने के बाद जो ये फिशेज हैं ये दे डाई आफ्टर स्पॉनिंग, तो उसी के बाद ही मर जाती हैं. अब उसके बाद क्या होता है, एक आफ्टर दैट जो एग है, अब जो एग प्रोड्यूस हुआ है, ये जो एग है ये हैच कर जाता है, टूट जाता है इंटू लिटिल ट्रांसपेरेंट लीफ लाइक फ्लैटेंड पेलाजिक लार्वा, जिसको leptocephali कहा जाता है, विच वी हैव स्टडीड. और ये leptocephali लार्वा जो है बहुत, इसके जो टीथ हैं elongated होते हैं, लंबे नीडल की तरह होते हैं फीडिंग के लिए. ये जो leptocephali लार्वा है 2 से 3 साल तक जो है सी वाटर में रहता है, और उसके बाद ये मेटामॉर्फोज्ड होके चेंज हो जाता है इनटू सिलेंड्रिकल लार्वा, जिसको हम एल्वर्स लार्वा कहते हैं. ये जो एल्वर्स लार्वा है ये एक्चुअली माइग्रेट करता है टू द फ्रेश वाटर, एंड देन द एल्वर लार्वा विल ग्रो एंड बिकम येलो ईल्स. तो फिर से वो येलो ईल्स में कन्वर्ट हो जाएगा जैसे ही फ्रेश वाटर में पहुंचेगा, वेजिटेटिव मोड ऑफ लाइफ अगेन दे स्टार्ट लिविंग. नाउ दिस डायग्राम रिप्रेजेंट दी leptocephali लार्वा जो कि सी वाटर में रहता है फॉर 2 to 3 years. ये leptocephali लार्वा मेटामॉर्फोज होता है इनटू सिलेंड्रिकल लॉन्ग एल्वर्स लार्वा. ये एल्वर लार्वा माइग्रेट करता है टूवर्ड्स द फ्रेश वाटर टू फॉर्म द एडल्ट ईल. सो दिस इज एडल्ट ईल, हियर वी कैन सी. सो दिस इज एन एग्जांपल ऑफ कैटाड्रोमस माइग्रेशन इंक्लूडिंग ईल. द वेरियस स्पीशीज दैट वी हैव स्टडीड इज एंग्विला वुलगेरिस, एंग्विला रोस्ट्रा. नाउ द नेक्स्ट टाइप ऑफ माइग्रेशन इज द सेल्मोन माइग्रेशन.
Now this salmon migration is an example of anadromous migration. We have studied what is anadromous migration. The migration of marine fishes from seawater to freshwater for breeding is called anadromous migration. Here is the example of salmon. ये सेलमोन जो है एक मैराइन फिश है जो कि एटलांटिक ओशन में पाई जाती है और इसको एनाड्रोमस फिश कहा जाता है क्योंकि एनाड्रोमस माइग्रेशन शो कर रही है. ये विंटर के टाइम पे, ये भी विंटर के टाइम पे जो है पेयर ऑफ सेलमोन जो है, जैसे कि सेलमोसोलर एग्जांपल, सेलमोसोलर जो है स्पीशीज है सेलमोन की, तो जो ये स्पीशीज है ये पेयर में जो है माइग्रेट करती है सी वाटर से फ्रेश वाटर की ओर. जो हमने ईल पड़ी है वो भी ऑटम के टाइम पे होती है और ये भी विंटर के टाइम पे ये शो करती है. अभी जो पेयर है रीच कर जाता है टू देयर प्लेस ऑफ डेवलपमेंट, तो जैसे ही फ्रेश वाटर में रीच कर जाते हैं ये खाना बंद कर देते हैं. अगेन द सेम थिंग इज दैट इट स्टॉप फीडिंग. और इसमें क्या होता है कि इनके बॉडी का कलर चेंज हो जाता है फ्रॉम ग्रे टू द डल रेडिश ब्राउन. यहाँ पे एनाड्रोमस माइग्रेशन की बात हो रही है, तो फ्रेश वाटर में पहुंच के ग्रे से डल रेडिश ब्राउन में चेंज हो जाता है और सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म दिखनी शुरू हो जाती है कि वो पता चल जाता है कि अब मेल कौन सा है फीमेल कौन सा है. जब वो सी वाटर में सेलमोन्स का पेयर था वी कैन नॉट डिस्टिंग्विश एट दैट टाइम, बट व्हेन दे माइग्रेट टू फ्रेश वाटर वी कैन डिस्टिंग्विश. अब इसके बाद जो है मेल की जो है एनलार्ज्ड फ्रंट टीथ जो है बन जाते हैं. अब सेलमोन्स जो है वो सिलेक्ट करते हैं एक सुटेबल ग्राउंड फॉर स्पॉनिंग है ना, फॉर गिविंग देयर एग्स, और नेस्ट बनाते हैं वहां पे, एक सॉसर लाइक नेस्ट बनाते हैं वहां पे स्पॉनिंग होती है. तो स्पॉनिंग का मतलब होता है एग्स देना और रिप्रोडक्शन करना या ब्रीडिंग करना हम कह सकते हैं मेनली. तो वहां पे जो है एग देने के बाद फीमेल जो है एग को कवर करती है और जैसे ही वो स्पॉन करने के बाद क्या करेंगे, या तो वो एडल्ट जो है आइदर दे माइग्रेट बैक टू द सी और दे डाई. दो चीजें हो सकती हैं. वैसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि जो सेलमोन्स हैं ये तीन से ज्यादा बार स्पॉन नहीं कर सकती अपने लाइफ स्पैन में, यानी कि तीन से ज्यादा बार रिप्रोडक्शन शो नहीं कर सकती. तो या तो वो अगर उसका लास्ट टाइम माइग्रेट, थर्ड टाइम माइग्रेट हो रही है तो इट विल डाई, और अगर सेकेंड या फोर्थ टाइम हुई है तो दे विल माइग्रेट बैक टू द सी. नाउ व्हाट हैपेंस इज दैट आफ्टर हैचिंग जो उन्होंने एग्स दिए हैं वो हैच कर जाएंगे और एक लार्वल फिश निकलेगी, और जो फिश है वो थोड़े टाइम के लिए रिवर में ही या फ्रेश वाटर में ही जो है फीड करेगी, ग्रो करेगी और बाद में फिर माइग्रेट कर जाएगी बैक टू द सी. सो दिस इज एन एग्जांपल ऑफ सेलमोन्स माइग्रेशन विच इज अ काइंड ऑफ एनाड्रोमस माइग्रेशन. नाउ द नेक्स्ट एग्जांपल इज ऑफ पेट्रोमाइजॉन. अब रिमेंबर पेट्रोमाइजॉन इज एन सी लैम्प्रे, ऑल्सो नोन एज सी लैम्प्रे, and it shows anadromous migration. Now what happens in case of anadromous migration that I have already told you, it's a kind of migration from the seawater to freshwater by the marine fishes. Now ये जो adult sea lamprey है ये ज्यादातर North America, Europe, West Africa और Japan में पाया जाता है. यहाँ पे male और female जो है migrate करते हैं spring और early summer के time पे. जो पिछली हमने दो एग्जाम्पल पढ़ी है ईल और सेलमोन की, वहां पे जो है वो माइग्रेट करते हैं इन द विंटर एंड ऑटम सीजन, बट इन दिस केस दे माइग्रेट इन स्प्रिंग और अर्ली समर. तो ये थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है. अब यहाँ पे भी वही सेम फिनोमिना है कि माइग्रेशन के दौरान एलिमेंट्री कैनाल एट्रोफाइजेस विच मीन श्रिंक्स एंड मेक्स फीडिंग इम्पॉसिबल. यहाँ पे भी माइग्रेशन के दौरान फीडिंग नहीं होगी, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स मैच्योर होंगे और ये जियेंगे कैसे अगर एलिमेंट्री कैनाल जो है वो फीड करना बंद कर देगी. जियेंगे ऐसे कि इनके अंदर जो है फैट बॉडी स्टोर्ड होगी और उसी की जो है एनर्जी को यूज करते रहेंगे. आफ्टर दैट ये एक नेस्ट बनाएंगे माइग्रेट करने के बाद, और उस नेस्ट के अंदर जो है फीमेल कैन ले अबाउट 236,000 एग्स. दिस मच एग्स अ सिंगल फीमेल कैन ले. उसके बाद स्पॉनिंग होगी और ये जो है जो पेरेंट्स हैं दे लीव द नेस्ट एंड डाई विद इन अ फ्यू डेज. तो ये कुछ दिन तक तो रहेंगे जिंदा, बट थोड़े दिनों के बाद दे डाई. नाउ द रीजन फॉर डाइंग कैन बी, द मेन रीजन इज कि ये एक ही बार रिप्रोड्यूस कर सकते हैं लाइफ में. ईल में भी यही केस है और इसमें भी यही केस है पेट्रोमाइजॉन में. तो सच काइंड ऑफ स्पीशीज आर दैट कैन रिप्रोड्यूस ओनली वंस इन लाइफ, दे आर सीमल पेरिस, SEMELPAROUS, सीमल पेरिस, क्योंकि ये एक ही बार रिप्रोड्यूस कर सकती हैं, हालांकि सेलमोन्स तीन बार कर सकती हैं, राइट? अच्छा, अब उसके बाद जो है एग्स हो गए, अब एग हैच हो, जो एग्स जो है हैच होंगे 3 हफ्ते तक का स्पैन होता है. तो इस 3 हफ्ते के बाद जो है एग्स हैच करते हैं इनटू टाइनी एमोसीड्स लार्वा. दिस एमोसीड्स लार्वा व्हेन बिकम्स 10 to 15 mm लॉन्ग
स्टार्ट लिविंग इन अ यू शेप बरो, जो सैंड के अंदर एक बरोसी बनाई जाती है, क्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनाया जाता है, वैसे ही यू शेप बरो बना के जो है, जब ये 10 से 15 एमएम लॉन्ग हो जाएगा, एमोसीड्स लार्वा जो कि पेट्रोमाइजोन का लार्वा है, ये एक यू शेप बरो बनाएगा एंड इट एक्ट एज अ फिल्टर फीडर। अब ये जो है लार्वल फेज जो है 5 से 8 साल तक हो सकता है, उसके बाद 5 से 8 साल तक सी में रहने, फ्रेश वाटर में रहने के बाद ये मेटामोरफोज हो जाएगा इनटू अ बेबी लैम्प्रे और पेट्रोमाइजोन, जो कि जो है फ्रेश वाटर को छोड़ के सी के अंदर चला जाएगा, और जैसे ही सी में पहुंचेगा दे टेक टू पैरासिटिक लाइफ, विच मीन्स पेट्रोमाइजोन पैरासिटिक है पर उसका लार्वा पैरासिटिक नहीं है। लार्वा जब फिर से मेटामोरफोज होगा फ्रेश वाटर के अंदर और माइग्रेट करेगा टुवर्ड्स द सी, वहां जाके पैरासिटिक हो जाएगा, और पैरासिटिक का मतलब है कि किसी दूसरे लिविंग स्पीशीज के ऊपर फीड करना, और ये सेंग्यूवोरस मोड शो करता है, ब्लड सकिंग है, तो खून चूसता है फ्रेश जो सॉरी फिशेज का, हेल्दी फिशेज का खून चूसना, दैट्स सेंग्यूवोरस मोड ऑफ फीडिंग। सो दिस इज अबाउट दी एनाड्रोमस माइग्रेशन इन पेट्रोमाइजोन। अच्छा, तीनों में हमने ये चीज पढ़ी है कि जो कॉमन है वो ये है कि एलिमेंट्री कैनाल जो है वो श्रिंक कर जाता है ड्यूरिंग द माइग्रेशन, और ये जो है ब्रीड बहुत तो कम कर सकते हैं, आइदर दे कैन ब्रीड ओनली वंस, सो सच ब्रीडिंग इज सीमल टेरिस, और आइदर थ्राइस विच इज इन केस ऑफ सेलमोन्स। ईल माइग्रेशन जो है कैटाड्रोमस है, बाकी जो सेलमोन और पेट्रोमाइजोन है एनाड्रोमस माइग्रेशन है, राइट। अब ये आखिरी में है फिशेज शोइंग सीजनल माइग्रेशन। अब सीजनल माइग्रेशन में क्या है कि ओसिनोड्रामस माइग्रेशन विद इन दी ओशन जो है माइग्रेट कर रहे हैं। एग्जांपल हमने टनी मैकेरल्स हेरिंग फिश पढ़ा था, इसमें जो स्पीशीज है थुन्नस स्कॉम्बर क्लूपिया है, ये अलग अलग रीजन्स में यहाँ पे लिखे हुए हैं, दे कैन माइग्रेट टू दीज डिफरेंट काइंड ऑफ रीजन। ये अपने मेडिटेरियन सी में ही करता है, ये एटलांटिक ओशन में, एटलांटिक सी में, ये भी एटलांटिक ओशन में, इन द नॉर्थर्न पार्ट्स एंड इन द कोल्डर पार्ट्स, बस ये डिफरेंस है। सो दिस इज अबाउट द माइग्रेशन इन फिशेज। वी हैव स्टडीड द 5 डिफरेंट काइंड ऑफ माइग्रेशन स्टार्टिंग फ्रॉम द लेटिट्यूडनल माइग्रेशन, ओसिनोड्रामस, पोटामोड्रामस, कैटाड्रोमस एंड एनाड्रोमस माइग्रेशन। So this is very important, and also we have studied about the reasons that can be sexual maturity, hormones, instinct, predators and competition, scarcity of food, abiotic factors like light, temperature, pH, water currents, etc. So I hope that you liked this video, and if you did then please don't forget to like, subscribe, share, comment. Thank you.